हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में देखें मेरे पास ये 405 का कैमरा है। इसकी एलसीडी का चेक करेंगे, वाइट स्क्रीन आ रही है और मैंने इसका पट्टा भी चेंज कर दिया है, लेकिन इसके लॉक में थोड़ा सा प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से ये थोड़ा डिस्टर्ब है। तो चलिए कैसे चेक करेंगे। अभी देखिए ये वाइट स्क्रीन आ रही है, मैंने इसका पट्टा चेंज कर दिया, मैं ये पहले आपको बता दिया। और चलिए इसको ओपन कैसे करेंगे, तो आपको सेम तरीका है जैसे दूसरी स्क्रीन में मैंने बताया था आपको। तो इसको बंद कर देते हैं और इसको पहले निकालेंगे, फिर दूसरा हम खोल के दिखाएंगे कि कैसे आपको इसको खोलना है। तो इसको खोलने के लिए आपको इसको यहाँ से पेच इसका खोलते हैं पहले। तो ये मैंने इसको पीछे वाला एक खोल दिया है। अभी इसको बाहर की तरफ निकालेंगे, इसका ये हिस्सा। मुझे ये क्लियर करना है कि ये है इसका डिस्प्ले का ही इशू है या कोई और इशू है, तो इसलिए मैं इसको खोल रहा हूँ अभी। तो ये निकल गया और यहाँ से ये पीछे का खोलूँगा ये। ये सामने से एक ये खोलेंगे और इसका ये भी खोल लेंगे। स्क्रीन खोलने का आपका तकरीबन सेम ही होता है। आपका ये 405 हो या 240 हो, दोनों में तकरीबन सेम ही होता है आपका। तो आप इसको इस तरीके से खोल ली। इसको ऊपर से इसको बाहर की तरफ निकाल लीजिए। इसको ज़ोर नहीं देना, बहुत ही हल्के हल्के से करना है। ये देखें ये निकल गया और अभी इसको निकालना है हमें। तो यहाँ से ये निकल गया है, इसको बस लॉक ऊपर से हटाएंगे, ठीक है। और ये इस तरीके से यहाँ पे भी पेच आपको खोलना पड़ेगा। ये मेरा टूट गया था, इसलिए पहले मैंने इसको खोला था। तो इसको मैंने बस सिर्फ बैठाया है इसी के अंदर, ऐसे ही फंसा दिया था। इसको बहुत ही आराम से करेंगे क्योंकि यहाँ भी एक पत्ता लगा होता है। तो इसको बहुत ध्यान से आपको करना है कि पत्ता ना कट जाए आपका या टूट जाए ज़्यादा खींचने पे। तो ये निकल गया। अभी ये स्क्रीन का यहाँ पे देखें पेच होता है, ये आपको निकालना है। ये इसको मैं निकाल लेता हूँ, अभी बाद में लगा दूँगा क्योंकि दिक्कत करेगा नहीं। तो ये अभी यहाँ से ये स्क्रीन का ये खोलेंगे पेच। और ये यहाँ से खोल लेंगे। ये दोनों खोलने के बाद आपको स्क्रीन सीधा कर लेना है और यहाँ से ये अंदर पूरा खाँचे पे बैठा होता है। तो आपको माइनस पेचकस की मदद से या इस तरीके की कोई आपके पास टूल्स हो तो इसको हल्का सा स्क्रीन के अंदर यहाँ पे प्रेस करना है।
लेंगे तो ये देखें पूरा पीछे का हिस्सा निकल जाएगा और ये स्क्रीन हमारे पूरे सामने आ जाएगी इस तरीके से। तो चलिए, यहाँ से ये लॉक होता है, इसको ऊपर की तरफ प्रेस करेंगे और इसको बाहर निकाल लेंगे इस तरीके से ये। और ये मदरबोर्ड से जो आता है, ये एलसीडी को जाता है, ये मदरबोर्ड से आता है यहाँ पे। तो इसको भी निकाल लेते हैं, यहाँ से भी लॉक इसका ऊपर कर लेंगे और इसको बाहर की तरफ हल्का सा पुश करके खींच लेंगे। अब यहाँ पे पेच लगा हुआ है, ये खोल लेते हैं। ये स्क्रीन इसके खांचे के अंदर बैठी होती है, इसको निकालेंगे धीरे से हम। ये देखिए इस तरीके से एलसीडी इसकी चेंज कर दी है, इसकी एलसीडी मैंने निकाल दी है और अभी मैं चेक करने जा रहा हूँ। ये भी स्क्रीन इसकी जो है थोड़ा सा डैमेज है, लेकिन ये काम कर रही है। वाइट स्क्रीन नहीं है, ये वाइट स्क्रीन का इशू नहीं है इसमें। तो चलिए मैं चेक करता हूँ अभी इसको। ये देखें स्क्रीन इसकी आ रही है, मतलब वाइट डिस्प्ले के जो इशू है वो हमारा केबल से नहीं है, ये हमारा एलसीडी स्क्रीन से है। तो एलसीडी स्क्रीन इसकी चेंज कर देंगे। तो कभी कभी वाइट स्क्रीन में दिक्कत केबल से भी होती है, एलसीडी से भी होती है और कभी कभी ये प्लेट से भी होती है दिक्कत। ये आप देख लें, ये प्लेट से भी दिक्कत होती है। ये जो ऊपर का सर्किट है पूरा, यहाँ से भी दिक्कत होती है। तो इस तरीके से आप एलसीडी इसकी चेंज करेंगे। अभी मैं इसकी बैटरी निकाल देता हूँ। तो आप देखें यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ पे ये इसका लॉक था, ये लॉक उठा करके इसको निकाल दिया। यहाँ पे बाहर की तरफ पुल करना है और इसको भी लॉक करके हटा करके बाहर की तरफ इसको पुल करना है। लॉक ज़रूर हटाएं, नहीं तो ये ख़राब हो जाएगा आपका। यहाँ सिर्फ एक पेज पे ये एलसीडी ये टाइट होती है, इसको खोल लेंगे। ये खोल लिया मैंने और यहाँ से ये इस तरीके से ये प्लेट पूरी बाहर निकाल लेंगे और ये एलसीडी इसकी ये पूरा ये बाहर निकाल लेंगे इस तरीके से। ये मैं वापस लगा देता हूँ जहाँ से जिससे निकाला है। और इसका मुझे बस ये क्लियर करना था, इसमें एलसीडी की ही प्रॉब्लम है, तो इसलिए मैंने आपको दिखाया और आपको जानकारी के लिए कि आपको भी जानकारी हो जाए इसके बारे में। तो कैसे इसको खोलते हैं, क्योंकि मैं देखता हूँ इस तरीके की वीडियो बहुत कम जो है उस पर पड़ी हुई है नेट पे, तो इसलिए मैंने सोचा ये टॉपिक ठीक रहेगा बनाने के लिए वीडियो। तो चलिए इसको वापस से फिर लगा देते हैं। यहाँ पे देखिए आप, इसको यहाँ बैठा देंगे, ये पत्ता बाहर निकालेंगे। ठीक है, और यहाँ पे पेच लगा देंगे एक। ये मैंने टाइट कर दिया। अभी वापस से इसको ये बैठा देते हैं, इसका जो पत्ता है ये बैठ गया। इसको दबा देंगे यहाँ से, ये बैठा कर अंदर डाल करके इसको भी बैठा देंगे।
तो ये देखें अंदर चला गया पूरा, और इसको लॉक दबा देंगे, ठीक है। और ये इसका स्क्रीन का ऊपर का ये वो है, तो इसको आपको बस ऐसे ही प्रेस करना है हल्का हल्का सा, ये ऑटोमेटिक बैठ जाएगा पूरा आपका। तो यहाँ से भी प्रेस कर दीजिए, ये देखिए। स्क्रीन पे नहीं जोर देना है, नहीं तो स्क्रीन टूट जाएगी आपकी। साइड कॉर्नर से ही आपको करना है ये। और यहाँ पे फिर पेच लगा देंगे जो इसके रह गए हैं। देखिए ये पेच हो गया आपका। और दूसरी तरीके से फिर इसकी स्क्रीन आप इस तरीके से घुमा लीजिए और यहाँ पे भी लगा दीजिए इसको। इस तरीके से ये आपका लग गया। तो अभी क्या बचा है इसके अंदर, इसके अंदर ये इसका आगे का हिस्सा बचा है, ये पहले लगाएंगे। इसका कनेक्शन पहले कर देते हैं यहाँ पे। ये लग गया हमारा, ये हिस्सा ऊपर रहेगा इसका, ये वाला, ठीक है जी। इसको अंदर डाल देते हैं इसको बाकी केबल पे, ये, और यहाँ पे इसको इस तरीके से बैठा देंगे। यहाँ एक पेच लगा देते हैं यहाँ पे। ये टाइट हो गया आपका, और इसको भी बैठा देते हैं। तो ये देखें ये इसके अंदर जाएगा। ये मुझसे जो टूट गया था मैं बताया आपको, यहाँ से ये बैठ जाएगा आपका इस तरीके से। और यहाँ पे भी पेच लगा देते हैं। नेक्स्ट वीडियो में कैमकोडर के लिए लाऊंगा, जो बड़े कैमरे होते हैं उसको कैसे खोलेंगे, क्या उसमें दिक्कत आती है मोस्टली, और किस तरीके से उसके पार्ट्स वगैरह चेंज करते हैं, पूरी वीडियो बनाऊंगा उस पर मैं। इसको लॉक कर देते हैं। और इसका ये लॉक देखें, यहाँ पे जो ऑन ऑफ का सेंसर की तरीके से काम करता है, एक चुंबक होता है और प्लास्टिक के साथ में, ये इसका टूट गया है। तो इसलिए ये जो है मुझे टच करना पड़ता है वहाँ पे, फिर ये डिस्प्ले देता है। तो इसको बाद में देखेंगे, अभी मैं इसको बंद करता हूँ। तो यहाँ पे पेच वगैरह सारा कुछ ठीक है, यहाँ पे भी सब कुछ लगा हुआ है, बस ऊपर का ढक्कन ये लगाना है मुझे। तो ये देखें इस तरीके से आप इसको लगा दीजिए। ये पूरा बैठ गया आपका, ठीक है जी। इसके बाकी पेच लगा देते हैं जो जो छूटे हुए हैं। अच्छा फ्रेंड्स, मैंने आपको शायद जिन्होंने आप मेरी पुरानी वीडियो देखी होगी तो उसमें आपको बताया था रीसेट के लिए, अगर बार बार आपकी टाइमिंग रीसेट हो जाती है कैमरे की, तो ये बैटरी लगी होती है, इसको आप चेंज कर दीजिए तो वो दिक्कत सॉल्व हो जाएगी। अभी ये ओपन है इसलिए मैंने बता दिया आपको, हो सकता है कोई वीडियो और ना देखे हो पिछली। एक कैमकोडर पे मैंने इस पे एक हैंडीकैम पे मैंने वीडियो बनाई थी इसके बारे में, जो रीसेट हो जाती है, तो आप उसको देख सकते हैं।
तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।